ऐसे सुपर हीरो एक्टर्स जिनके पीछे की असली आवाज सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। नंबर 1 आयरन मैन। क्या आपने कभी सोचा है कि आयरन मैन की इस आवाज को आखिरकार हिंदी में कौन डब करते हैं? तो मिलिए राजेश खट्टर जी से, जिन्होंने आयरन मैन की सभी मूवीज में अपनी ही आवाज दी है। हम एवेंजर्स हैं। हम चाहे किसी भी चोर उचक्के को पकड़ते रहें, लेकिन वहां जो दूसरी दुनिया में है वो सबसे बड़ा खतरा है। नंबर 2 स्पाइडरमैन। स्पाइडरमैन की इस आवाज को देते हैं वैभव ठक्कर। थैंक्स। मैं और फाड़ू लैंडिंग कर सकता था, लेकिन ये सूट नया है ना, थोड़ा जम नहीं रहा, लेकिन कोई बात नहीं, मैं एडजस्ट कर लूंगा। ये परफेक्ट है। अगर शहर ही नहीं बचेगा तो शहर जाने वाला स्पाइडरमैन किस काम का? जानता हूँ फिल्मी डायलॉग लग रहा है, पर आप समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूँ। नंबर 3 थेनोस। थेनोस की इस डरावनी आवाज के पीछे जो इंसान है उनका नाम है निनाद कामत। ब्रह्मांड पे कब्जा करने में भी उतना मजा नहीं जितना यहाँ तबाही मचाने में है। सब्सक्राइब कीजिए